सिर्फ जमीन पर ही नहीं, पानी के नीचे भी दौड़ेगी रेल। मोदी सरकार ने किया अंडर वाटर ट्रेन का सपना साकार। भारत में पहली बार कोलकाता की हुगली नदी के नीचे बनाई गई अप और डाउन लाइन की 2 ट्रांसपोर्ट सुरंगें, जिसमें जल्द दौड़ेगी मेट्रो। ये मोदी सरकार के बुलंद हौसलों, विश्वास, देश की प्रगति के वादों का ही परिणाम है। आज भारतीय रेल के अधीन पहली अंडर वाटर कोलकाता मेट्रो सॉल्ट लेक सेक्टर 5 से हावड़ा मैदान तक की यात्रा कराने को तकरीबन तैयार है। 2 फेज में बटी इस लाइन में फेज 1 को जल्द ही आम लोगों के लिए चालू कर दिया जाएगा। कोलकाता वासियों के लिए ये एक बेहद राहत भरा कदम है। एक तरफ जहां उन्हें यातायात का सुरक्षित और सुगम माध्यम मिल जाएगा, तो वहीं दूसरी तरफ उनके समय की बचत होगी। विशेषज्ञों की निगरानी में सर्वोत्कृष्ट तकनीक से बनी इस उच्च स्तरीय अंडर वाटर सुरंग को पानी के रिसाव से सुरक्षित रखने के लिए 4 उच्च स्तरीय सुरक्षा कवच लगाए गए। यकीनन भारत की पहली अंडर वाटर कोलकाता मेट्रो भारतीय रेलवे की तीव्र प्रगति का प्रत्यक्ष है। भारतीय रेल जमीन के ऊपर भी, पानी के नीचे भी